First of all, I would like to greet each and everyone with the Islamic greeting, Assalamu alaikum wa rahmatullah, which means may peace, blessings, and mercy of Almighty to upon all of you. This is my second lecture. In this lecture, we are going to discuss the unit 4 of class 10th chemistry, that is metals and non-metals. Before starting the lecture, I request you kindly subscribe my YouTube channel and press the bell icon for the notification of the upcoming lectures. All right. Today we are going to discuss about the very important and interesting topic of chemistry, that is chemical properties of metals and non-metals. Firstly, we are going to discuss the important chemical properties of metals. Reaction of metals with oxygen. When metals are burnt in air, they react with the oxygen to form metal oxides. Metal oxides are actually basic in nature. Some of the metal oxides react with water to form alkalis. Some metal reacts with oxygen even at room temperature. Some reacts on heating, whereas others reacts only on strong heating. Here are some examples. Sodium or potassium aise do metals hai jo oxygen ke saath react hote hai at room temperature pe. Then it forms basic oxides. Magnesium or aluminium metal bhi oxygen ke saath react hote hai when we give the heat. Isi tarah zinc and iron metal bhi oxygen ke saath react hote hai when we give the strong heat. Sodium jab oxygen ke saath react hota hai at room temperature pe, then it forms basic oxide. This basic oxide is called sodium oxide. पोटेशियम भी ऑक्सीजन के साथ रूम टेम्परेचर पे रिएक्ट होता है देन इट फॉर्म्स बेसिक ऑक्साइड दिस बेसिक ऑक्साइड इज कॉल्ड पोटेशियम ऑक्साइड मैग्नीशियम भी ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट होता है व्हेन वी गिव द हीट देन इट फॉर्म्स अ बेसिक ऑक्साइड दिस बेसिक ऑक्साइड इज कॉल्ड मैग्नीशियम ऑक्साइड एल्युमिनियम भी ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट होता है व्हेन वी गिव अ हीट देन इट फॉर्म्स अ बेसिक ऑक्साइड This basic oxide is called aluminium oxide. इसी तरह zinc and iron भी oxygen के साथ react होते हैं when we give the strong heat, then it forms the metal oxides. Most of the metal oxides are insoluble in water, but कुछ metal oxides ऐसे भी होते हैं which are soluble in water. When they dissolve in water to form alkalis. हमारे पास सोडियम ऑक्साइड एंड पोटेशियम ऑक्साइड ऐसे दो मेटल ऑक्साइड्स होते हैं जो वाटर में सॉल्युबल होते हैं व्हेन दे आर सॉल्युबल इन वाटर दे फॉर्म अल्कलीज सोडियम ऑक्साइड जब वाटर के साथ रिएक्ट होता है तो वहां पे हमें एक बेस बनती है दिस बेस इज कॉल्ड सोडियम हाइड्रोक्साइड ड्यू टू द फॉर्मेशन ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड हमारे पास जो सोडियम ऑक्साइड का सोल्यूशन होता है व्हेन इट इज पुट इन वाटर It turns red litmus to blue. तो हम easily कह सकते हैं कि it is base because base turns from red to blue. इसी तरह potassium oxide जब water के साथ react होता है then it forms potassium hydroxide base. Magnesium oxide भी water के साथ react होता है तो वहां पे भी हमें एक base बनती है This base is called magnesium hydroxide. This magnesium hydroxide turns red litmus to blue. Showing that it is a base and that magnesium oxide is basic in nature. Though most of the metal oxides are basic in nature, those metal oxides which show basic as well as acidic behavior, they are known as amphoteric oxides. Amphoteric oxides, for example, aluminium oxide and zinc oxides are amphoteric in nature. Why they are amphoteric in nature? क्योंकि ये एसिड के साथ भी रिएक्ट होते हैं और बेस के साथ भी रिएक्ट होते हैं दैट इज व्हाई दे आर एम्फोटेरिक इन ऑक्साइड एम्फोटेरिक ऑक्साइड एसिड के साथ भी रिएक्ट होते हैं और बेस के साथ भी रिएक्ट होते हैं देन इट फॉर्म्स सॉल्ट एंड वाटर फॉर एग्जांपल हमारे पास एल्युमिनियम ऑक्साइड है एल्युमिनियम ऑक्साइड इज एन एम्फोटेरिक ऑक्साइड विच रिएक्ट्स विद एसिड एज वेल एज बेस then it forms salt and water. Aluminium oxide जब HCl के साथ react होता है then it forms salt. This salt is called aluminium chloride and water is also formed.
इस रिएक्शन में क्या होता है, जो एल्युमिनियम ऑक्साइड होता है इट बिहेव्स एज ए बेसिक ऑक्साइड। व्हाई इट बिहेव्स एज ए बेसिक ऑक्साइड? बिकॉज इट रिएक्ट्स विथ एन एसिड टू फॉर्म सॉल्ट एंड वाटर, दैट इज व्हाई इट बिहेव्स एज ए बेसिक ऑक्साइड। इसी तरह एल्युमिनियम ऑक्साइड बेस के साथ भी रिएक्ट होता है। एल्युमिनियम ऑक्साइड रिएक्ट्स विथ ए बेस, दिस बेस इज सोडियम हाइड्रोक्साइड, देन इट फॉर्म्स ए सॉल्ट, दिस सॉल्ट इज कॉल्ड सोडियम एल्युमिनेट एंड वाटर इज ऑल्सो फॉर्मड। इस रिएक्शन में एल्युमिनियम ऑक्साइड बिहेव्स एज एन एसिडिक ऑक्साइड। व्हाई? बिकॉज इट रिएक्ट्स विथ ए बेस टू फॉर्म सॉल्ट एंड वाटर। इसी तरह जिंक ऑक्साइड एसिड के साथ भी रिएक्ट होता है और बेस के साथ भी रिएक्ट होता है, देन इट फॉर्म अ सॉल्ट एंड वाटर इज ऑल्सो फॉर्मड। हमारे पास जो सेकेंड रिएक्शन है दैट इज रिएक्शन ऑफ मेटल्स विथ वाटर। मेटल जब वाटर के साथ रिएक्ट होता है तो वहाँ पे हमें मेटल हाइड्रोक्साइड, मेटल ऑक्साइड एंड हाइड्रोजन गैस आर फॉर्मड। सारे मेटल्स वाटर के साथ रिएक्ट नहीं होते। क्यों नहीं होते? क्योंकि जो इंटेंसिटी होती है मेटल की वाटर के साथ, इट डिपेंड्स ऑन इट्स केमिकल रिएक्टिविटी। कुछ मेटल्स रिएक्ट होते हैं कोल्ड वाटर के साथ, कुछ हॉट वाटर के साथ एंड कुछ स्टीम के साथ। वायर एज अदर्स डू नॉट रिएक्ट इवन विथ स्टीम, बिकॉज स्टीम इज अ गैसेस फॉर्म ऑफ वाटर, इट्स वेरी हॉट। जब मेटल वाटर के साथ रिएक्ट होता है, वेदर वाटर इज कोल्ड वाटर और हॉट वाटर, देन द प्रोडक्ट्स आर फॉर्मड मेटल हाइड्रोक्साइड एंड हाइड्रोजन गैस। जब मेटल स्टीम के साथ रिएक्ट होता है तो वहाँ पे हमें मेटल ऑक्साइड एंड हाइड्रोजन गैस आर फॉर्मड। हमारे पास सोडियम एंड पोटेशियम, दे आर वेरी हाईली रिएक्टिव मेटल्स। जब पोटेशियम कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट होता है देन इट बिकम्स वायलेंट, देन इट फॉर्म्स पोटेशियम हाइड्रोक्साइड एंड हाइड्रोजन गैस। इस रिएक्शन में क्या होता है, जब पोटेशियम मेटल वाटर के साथ रिएक्ट होता है देन इट्स हाईली एक्सोथर्मिक। व्हाई इट इज हाईली एक्सोथर्मिक? क्योंकि वहाँ पे हीट प्रोड्यूस होती है और पोटेशियम जो होता है इट इज वेरी रिएक्टिव मेटल्स। सोडियम भी वाटर के साथ रिएक्ट होता है, देन इट फॉर्म्स अ बेस, दिस बेस इज कॉल्ड सोडियम हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोजन गैस एंड हीट इज ऑल्सो प्रोड्यूस्ड। जब सोडियम वाटर के साथ रिएक्ट होता है इट इज हाईली एक्सोथर्मिक। व्हाई इट इज हाईली एक्सोथर्मिक? बिकॉज हीट इज प्रोड्यूस्ड इन दिस रिएक्शन। हमारे पास जो थर्ड रिएक्शन है दैट इज रिएक्शन ऑफ मेटल्स विद डाइल्यूट एसिड्स। जो मेटल्स होते हैं दे यूजुअली डिस्प्लेस हाइड्रोजन फ्रॉम डाइल्यूट एसिड। हमारे पास जो लेस रिएक्टिव मेटल्स होते हैं लाइक कॉपर, सिल्वर एंड गोल्ड, दे डू नॉट डिस्प्लेस हाइड्रोजन फ्रॉम डाइल्यूट एसिड बिकॉज दे आर लेस रिएक्टिव। जब मेटल डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्ट होता है देन मेटल सॉल्ट एंड हाइड्रोजन गैस आर फॉर्मड। सारे मेटल्स डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्ट नहीं होते हैं। ऑनली हाईली रिएक्टिव मेटल्स रिएक्ट्स विद डाइल्यूट एसिड्स। सोडियम इज हाईली रिएक्टिव मेटल। व्हेन इट रिएक्ट्स विद डाइल्यूट HCl हाइड्रोक्लोरिक एसिड देन इट फॉर्म्स ए कॉमन सॉल्ट, दिस कॉमन सॉल्ट इज कॉल्ड सोडियम क्लोराइड एंड हाइड्रोजन गैस। मैग्नीशियम भी हाईली रिएक्टिव मेटल होता है। जब मैग्नीशियम HCl के साथ रिएक्ट होता है देन मैग्नीशियम क्लोराइड इज फॉर्मड एंड हाइड्रोजन गैस। क्योंकि मैग्नीशियम जो होता है इट इज लेस रिएक्टिव देन सोडियम। इसी तरह एल्युमिनियम भी हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट होता है देन इट फॉर्म्स एल्युमिनियम क्लोराइड एंड हाइड्रोजन गैस। सो एल्युमिनियम इज लेस रिएक्टिव देन मैग्नीशियम। थैंक यू।